वेलकम टू प्राइम एजुकेशन जयपुर। क्वेश्चन नंबर 1 है 31 अक्टूबर 1947 को जब भारत की संविधान सभा पुनर्गठित हुई तब गठी हुई सदस्य संख्या कितनी थी? 299। 31 अक्टूबर सन 1947 को जब भारत की संविधान सभा को पुनर्गठित किया गया था तब गठी हुई सदस्य संख्या थी 299। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2, मौलिक अधिकारों में संशोधन करने के लिए कौन सक्षम है? संसद मौलिक अधिकारों में संशोधन करने के लिए अमेंडमेंट करने के लिए सक्षम है। नेक्स्ट क्वेश्चन 3, गवर्नर द्वारा जारी किया गया अध्यादेश किसके द्वारा मंजूर किया जाता है? विधानमंडल द्वारा। गवर्नर राज्यपाल द्वारा जारी किया गया अध्यादेश जो है विधानमंडल द्वारा मंजूर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 4, उच्चतम न्यायालय अपने दिए गए फैसले पर पुनर्विलोकन किस अनुच्छेद के अधीन करता है? अनुच्छेद 137। अनुच्छेद 137 के अकॉर्डिंग उच्चतम न्यायालय अपने दिए गए फैसले पर पुनर्विलोकन या न्यायिक पुनरावलोकन का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 5, फाइनेंस कमीशन की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। वित्त आयोग या फाइनेंस कमीशन जो है इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 6, भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? 12। भारत का राष्ट्रपति जो है राज्यसभा में 12 सदस्य मनोनीत करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, भारत का कंसोलिडेटेड फंड का नियंत्रण पर्यवेक्षण कौन करता है? संसद। भारत का कंसोलिडेटेड जो फंड है इसका नियंत्रण या पर्यवेक्षण संसद करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन 8, लोकसभा के स्पीकर का चुनाव कौन करता है? लोकसभा सदस्य द्वारा। लोकसभा का स्पीकर जो है लोकसभा सदस्य द्वारा चुना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 9, भारत के सशस्त्र सेनाओं का सुप्रीम कमांडर कौन होता है? राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन 10, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। Thanks for watching this video. Please like and share the video for more videos. Please subscribe this channel.